शनाया की शादी का दिन आ गया था। हर तरफ रोशनियां थी। मेहमान खुश थे, ढोल नगाड़े बज रहे थे। मगर शनाया के दिल में अजीब सी घबराहट थी। यह घबराहट सिर्फ एक होने वाली दुल्हन की शर्म या डर नहीं था, बल्कि कुछ और था। एक ऐसा राज जो सिर्फ उसके दिल में दफन था। आज रात एक नया सफर शुरू होगा, लेकिन क्या यह सफर खुशी का होगा या किसी गहरे अंधेरे में खो जाएगा? तो चलिए दोस्तों, कहानी को शुरू करते हैं। बारात धूमधाम से आई। हसन, जो एक अमीर और शानदार शख्स था, उसका दूल्हा था। सब कुछ एक परी कथा जैसा लग रहा था, लेकिन सिर्फ बाहर से। शनाया अंदर से बेचैन थी। डोली उठने का वक्त आया और वह अपने नए घर चली गई। घर पहुंचकर सब रस्में पूरी हुई। फिर वह समय आया जिसमें हर नए दूल्हा दुल्हन के बीच एक नया रिश्ता शुरू होता है। हसन अपने कमरे में आया, लेकिन जैसे ही उसने शनाया की तरफ देखा, उसकी आंखों में डर था। तुम ठीक हो? हसन ने पूछा। शनाया ने सिर्फ हाँ में सिर हिलाया, मगर उसके चेहरे पर अजीब बेचैनी थी। यह रात सिर्फ एक सुहाग रात नहीं थी, बल्कि एक राज का पर्दाफाश होने वाला था। रात आधी गुजर चुकी थी जब अचानक शनाया जोर जोर से चिल्लाने लगी। हसन घबराया। उसने तुरंत लाइट चालू कर दी। क्या हुआ? तुम ठीक हो? शनाया की आंखें सामने एक खास जगह देख रही थी। वहां एक बड़ा आईना लगा था। आईने में एक तस्वीर दिख रही थी, लेकिन वह सिर्फ एक आम अक्स नहीं था। उसमें एक लड़की खड़ी थी जो बिल्कुल शनाया जैसी लग रही थी, मगर उसका चेहरा खून से भरा था। हसन ने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। तुम्हें कोई बुरा सपना आया होगा, हसन ने कहा। लेकिन शनाया का बदन कांप रहा था। नहीं हसन, यह सपना नहीं है, उसने धीरे से कहा। मैंने तुमसे एक राज छुपा रखा है। शनाया ने अपनी कहानी बतानी शुरू की। 1 साल पहले उसकी जिंदगी एक आम लड़की की तरह थी, मगर फिर एक दिन उसकी एक दोस्त निशा की मौत हो गई। निशा एक शादीशुदा औरत थी जिसे अपने पति से प्यार नहीं था। उसने शनाया से कहा उसने शनाया से कहा कि उसका दिल किसी और के लिए धड़कता है, लेकिन उस रात जब उसका पति घर आया तो एक बेहद अजीब हादसा हुआ। निशा पागलों की तरह चीख रही थी, जैसे कोई उसका गला दबा रहा हो। सुबह तक उसकी लाश मिली, मगर पोस्टमार्टम ने बताया गया कि उसकी मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई थी। उस दिन के बाद शनाया को अक्सर ऐसा लगता जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो, कोई अनजान साया जो उसके आसपास